गला 2 तारीख थी पाटनागढ़ पुलिस 16,000 कप सिरप जबत करथिला बेलके बुधवार दिन फेर पाटनागढ़ अबकारी विभाग बेलपड़ा अंचल 2,000 बोतल कप सिरप जबत करिछि। ई घटना थी 2 जन को अटक रखा जाइछि। चढ़ाऊ थी एक्साइज सुपरिटेंडेंट श्रीधर माझी नेतृत्व ने डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट सिद्धेश्वर बेसरा, सदर इंस्पेक्टर प्रसन्न नायक, मोबाइल इंस्पेक्टर झस्केतन बरिहा, पाटनागढ़ अबकारी अधिकारी विश्वनाथ परिड़ा, मोबाइल एसआई गिरिजा पाणीग्राही, सदर एसआई पद्मलोचन नायक प्रमुख शामिल थिले। हेले पुलिस समाज के ठीक करवा के चढ़ऊ कर बेल के स्वास्थ्य विभाग आड़ू इटा के कम करवा के हेन्ता किछि नहीं करबार। ई निशा कारबार रायपुर नु कटक तक लंबिछे बोली जना पड़ी। इहादे खाली कप सिरप आर छोट छोट बेपारी मान को गिरफ करी प्रशासन चुप रही जाउछि। हेले मुखिया बड़खा किंग पिन पाके कहीं पहुंची नहीं पारबार बोली प्रश्न करछन लोग। इठाने कही रखुछु कि ई अंचल नु निशा कारबार दिन के दिन बढ़ी जाउछि बेल के निशा बेपारी माने कप सिरप के निशा जिनिस लेखन बिकी करी लाभ पाउछन। बलांगीर गुप्तेश्वर पोस्टिंग का रिपोर्ट, भाग्य प्रभा न्यूज।